पार्ट का गाना गाया हमने, अभी सेकंड पार्ट का गाना गाएंगे हमारे टेक्नो भाई साहब। वेलकम बैक टू चैनल। ऐसा हमारे टेक्नो भैया बोलते हैं, सॉरी मैं मजाक कर रहा था। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। तो आज हम बात करने वाले टेक्नो गेमर पार्ट 2। इसका मुंह अभी तक खुला का खुला ही रह गया है भाई, मक्खी घुस जाएगी बनकर। पिछले पार्ट तक अभी तक खुला ही रखा है तूने। सभी लोग वेलकम बैक टू न्यू गेम प्ले सीरीज। तो गाइस आज से हम खेलने जा रहे हैं वन ऑफ द मोस्ट पॉपुलर गेम जिसका नाम है माइनक्राफ्ट। अब यार आप में से ना बहुत सारे लोग के कमेंट हो गए सेंटर फ्रूट का भाई है टेक्नो गेमर्स, क्योंकि सेंटर फ्रूट जैसी जीभ लपलपाता है वैसे टेक्नो गेमर की भी लपलपाती है। लप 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 ना भाई, वो बहुत ज्यादा खतरनाक है। तो वो जो बात है मैं आपको यहाँ पर नहीं शेयर करूंगा क्योंकि यहाँ पर इसके कुछ नमूने खड़े हैं जो कि मेरे मत्थे पर ना हमेशा एम करके बैठे रहते। तो भाई अबे साले माफ करना, मैं गलती से इधर उधर निकल जाता हूँ। नहीं टेक्नो चीचा, एक बात बताओ मेरे को, आपको गेम में भी चैन नहीं है? अनकंफर्टेबल फील हो रहा, ना ये हो रहा ना वो हो रहा, क्या हो जी तुम? ये तो डरा देता यार। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। डर तो लगेगा ना भैया, ज़्यादा सब्सक्राइबर हो गए चैनल बंद करने के, चैनल बंद होगा तो डर लगेगा ना भैया। तो भाई आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट करके बताना, वीडियो कैसे लगा अच्छा ही कमेंट करना।